قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين لائق صد احترام معزز علماء کرام بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجلاس میں آپ حضرات و خواتین کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جس عنوان کا انتخاب ہوا ہے اس کا تعلق ایک ایسے مسئلے سے ہے جس کا ہماری اور آپ کی ایمانی زندگی سے بڑا گہرا رشتہ اور بڑا گہرا تعلق ہے۔ ہم اور آپ اکثر یہ لفظ سنا کرتے ہیں کہ یہ زمانہ فتنوں کا زمانہ ہے، دین و ایمان کے لیے طرح طرح کے فتنے لوگوں کے سامنے آ رہے ہیں۔ اکثر یہ سنتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ فلاں انکار حدیث کا فتنہ آیا، شبہات کا فتنہ آیا، خواہشات کا فتنہ آیا۔ ہم یہ سنتے ہیں کہ فلاں آدمی امت کے لیے فتنہ بن گیا ہے، فلاں جماعت لوگوں کے لیے یہ فتنہ ہے۔ یہ لفظ ہمارے اور آپ کے سماج میں، ہماری اور آپ کی بستی و محلے میں، اور خاص طور پر سوشل میڈیا کے دور میں فتنے کا لفظ بہت زیادہ استعمال میں آتا ہے۔ میں نے آج یہ مناسب سمجھا کہ اسی فتنے کے حوالے سے کچھ بنیادی باتیں آپ حضرات و خواتین کے سامنے رکھنے کے بعد کچھ گزارشات آپ کے سامنے رکھوں، جن کی روشنی میں ہم اپنی عملی زندگی کی اصلاح کر سکیں اور اپنے دین و ایمان کی حفاظت کی فکر کر سکیں۔ حاضری گرامی، حمد و صلات کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے آیتیں جو پڑھ کر سنائی ہیں، ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی حقیقت یہ بیان کی ہے کہ ایمان والوں کے ساتھ فتنوں کا آنا، آزمائش کا آنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طے کردہ سنت ہے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ ایمان لائیں اور آپ کے ایمان کو ایک پرامن راہ بنا کر، پرسکون راہ بنا کر آپ کو چھوڑ دیا جائے، ایسا نہیں ہوگا۔ اس دنیا میں آدمی ایمان اور عمل کی زندگی جو گزارنا چاہتا ہے، اس زندگی میں فتنوں کا آنا، آزمائشوں کا آنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طے کردہ سنت ہے۔ اصل جو مسئلہ وہ ہے کہ آدمی ان فتنوں کا سامنا کیسے کرتا ہے،
इन फितनों के नुकसानात से अपने आप को कैसे बचाता है और इन फितनों में भी अपनी कामयाबी के रास्ते को कैसे पहचानता है और कैसे फितनों से बचकर अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला से और करीब कर लेता है। असल एक ईमान की आजमाइश होती। अल्लाह ताला ने फरमाया अलिफ लाम मीम अहसिब الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون। या लोगों ने यह समझ रखा है कि वो कहेंगे हम ईमान लाए तो उनको छोड़ दिया जाएगा और उनको आजमाया नहीं जाएगा, उनके सामने फितने नहीं आएंगे, फितनों में उन्हें मुब्तला नहीं किया जाएगा। अगर ऐसा लोगों ने समझा है तो लोगों का यह समझना गलत है। क्यों? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, इसलिए कि ये अल्लाह की सुन्नत है कि ईमान वालों के ईमान की आजमाइश अल्लाह तबारक व तआला करता रहता है। अल्लाह ने इससे पहले वाले लोगों को भी आजमाया। अल्लाह ने फरमाया وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, जो इनसे पहले थे हमने इनको भी आजमाया। فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ये जानना चाहता है, ये देखना दिखाना चाहता है दुनिया वालों को कि अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान के इन दावेदारों में सच्चा कौन है। सही मानों में इस्लाम की पैरवी करने या इत्तिबाए रसूल का दावा करने वालों में से सच्चा कौन है और झूठा कौन है, अल्लाह तबारक व तआला इसकी आजमाइश करता है, इसकी परख अल्लाह तबारक व तआला करता है। इन आयतों से जो बुनियादी मसला मेरे और आपके सामने वाजे होता है भाइयों, वो ये है कि इस दुनिया के अंदर आजमाइश का आना, फितने का आना अल्लाह तबारक व तआला की तय करदा सुन्नत है। आदमी फितनों का सामना करे या फितने उसके दर पे आ जाए, फितनों में वो मुब्तला कर दिया जाए, ये अल्लाह तबारक व तआला का फैसला। अल्लाह किसी को भी फितनों में मुब्तला कर सकता है, लेकिन एक ईमान वाले को देखना ये है कि इन फितनों में मुझे क्या करना है, इन आजमाइशों में मुझे कैसे खड़ा उतरना है। बिल्कुल उस तरह जिस तरह लोहा भट्टी में तपने के बाद और ज्यादा खालिश होकर निकलता है, इन फितनों से गुजर कर मैं पहले से ज्यादा मजबूत ईमान वाला, पहले से ज्यादा बेहतर अमल करने वाला कैसे बनकर मैं बाहर निकलता हूं, ये असल में अल्लाह तबारक व तआला देखना चाहता है। भाइयों, ये दुनिया दारुल इम्तिहान, ये इम्तिहान की जगह, यह आजमाइश होगी लोगों की, और जिन रास्तों से अल्लाह ताला आजमाएगा उनमें से एक रास्ता वो भी है जिसे हम फितना कहते हैं या फितनों का बाब कहते हैं। हाजिर गिरामी, चलिए हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि जब ये तय है कि यहां आजमाइशें आएंगी, फितने आएंगे, तो ये फितना होता क्या, फितना कहते किसको है और कैसे फितनों का मुकाबला करने के लिए इस्लाम ने हमें क्या तालीम दी है। भाइयों, अरबी जबान में लफ्ज फितना जिसे कहते हैं, उर्दू जबान में उसी को हम आजमाइश कहते हैं, इम्तिहान कहते हैं। और अगर हम शरई इस्तेलाह में फितना किसको कहा जाता है ये समझना चाहें, सादा अल्फाज में आप ये समझ लें कि हमें ईमान और अमल का हुक्म है, हमें अकीदा और अमल में अल्लाह ताला की किताब, नबी की सुन्नत की पैरवी करने का हुक्म दिया गया। वाज़ह रास्ता अकीदे के बाब में, वाज़ह रास्ता अमल के बाब में, वाज़ह रास्ता इबादात के मामले में, वाज़ह रास्ता मामलात के बाब में, वाज़ह रास्ता अखलाक के बाब में अल्लाह ताला ने किताब और सुन्नत के अंदर बता दिया है। और ये वाज़ह रास्ता अल्लाह ताला अहले इल्म के जरिए, उलमा के जरिए लोगों को समझाता है, पढ़ाता है, उनको बताता है। अब ये हम और आप सच्चाई को जान लेते हैं, तौहीद को हम पहचान लेते हैं, शिर्क को पहचान लेते हैं, सुन्नत को जान लेते हैं, बिदअत को पहचान लेते हैं, हम नेकी को पहचान लेते हैं, बुराई को पहचान लेते हैं। और अब सारी जिंदगी हमारी और आपकी कोशिश ये रहती है कि शिर्क से बचे, तौहीद पर चलते रहें, कोशिश रहती है बिदअतों से बचे, सुन्नत की पाबंदी करें, कोशिश रहती है गुनाहों से बचे, नेकियां करते रहें, कोशिश होती है इबादतें पूरी रहें, कोशिश होती है मामलात अच्छे और सच्चे रहें, कोशिश होती है अखलाक मिसाली रहें। ये जो हमारी कोशिश है, इस कोशिश में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐसे कुछ हालात आते हैं, अल्लाह तबारक व तआला कज़ा व कदर के अपने फैसलों के मुताबिक, तकदीर में अल्लाह ताला ने जो इंसानों के लिखा है उसके मुताबिक लोगों को तरह तरह से आजमाता है। और ये आजमाइशें
कभी आदमी को अमल से दूर ले जाती हैं, कभी आदमी को इबादतों से दूर ले जाती हैं, कभी आदमी के मुआमलात में बिगाड़ पैदा करती हैं, कभी आदमी के अखलाक में बिगाड़ पैदा करती हैं, और कभी ये आजमाइशें आदमी के ईमान में अकीदे में खलल पैदा करती हैं। ऐसे मौके पर जहां कहीं चाहे वो मसला ईमान और अकीदे का हो, वो इबादात का हो, वो मामलात का हो, वो अखलाक का हो, ऐसे मौके पर आने वाले इम्तिहान, ऐसे मौके पे आने वाली रुकावटें, ऐसे मौके पे आने वाले मसाइल, ऐसे मौके पर आने वाली मुनासिबतें, इन मौकों पे हमें उनको पहचानना कि ये मेरी आजमाइश हो रही है। यहां मुझे उसी अकीदे पे रहना है, इबादत में पूरी तरह जमे रहना है, अपने मामलात को बिगड़ने से बचाना है, अपने अखलाक की हिफाजत करनी है। असल में ये है फितना, और ये है फितने में हमारे और आपका तर्ज अमल। हाजिर गिरामी, आम अल्फाज में अगर हम समझना चाहें, फितना हर वो बात है, हर वो मामला है, हर वो मसला है, या हर वो वाकिया है जो हमारे और आपके दीन और ईमान के लिए, हमारे और आपके ईमान और अमल के लिए, हमारे और आपकी बंदगी के लिए आजमाइश बन जाए, जिसके नतीजे में या तो हम अपनी बंदगी में पीछे हट जाएं, कमजोर पड़ जाएं, या हम अपने ईमान के सिलसिले में शक और शुबे में पड़ जाएं, या हम और आप अल्लाह ताला की बंदगी का रास्ता छोड़कर किसी और रास्ते पे चले जाएं, सुन्नत के नाम पे बिदअत अपना लें, तौहीद के नाम पे शिर्क को अपना लें, या फिर ये कि हिदायत के नाम पे गुमराही को अपना लें, या फिर ये कि नए नए बातों के पीछे दीवानावार चले जाएं कि ये कुछ नया लगता है, ये कुछ अच्छा लगता है, ये कुछ अनोखा लगता है, ये ऐसी कुछ बात बता रहा है जो आज तक किसी आलिम ने नहीं बताई, ये ऐसे कुछ मसाइल ला रहा है जो मसाइल आज तक हमने नहीं सुने। ये जो सूरत हाल होती है ना, ये असल में आदमी के ईमान की आजमाइश होती है। मेरे भाइयों, अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले की वजाहत करते हुए बताया है कि इंसान के सामने जो फितने आते हैं, वो फितने किस और किस तरह के हुआ करते हैं। इब्न कय्यिम ने लिखा है कि इंसान के सामने जो फितने आते हैं, वो दो तरह के हुआ करते हैं। इंसानों को अल्लाह ताला जिन रास्तों से आजमाता है, दो रास्तों से अल्लाह ताला इंसान को आजमाता है। एक होता है शहवात का फितना, और दूसरा होता है शुबहात का फितना। एक होता है ख्वाहिशात का फितना, और दूसरा होता है शुबहात का फितना। ख्वाहिशात का फितना क्या है? अल्लाह ताला ने इंसान के नजदीक कुछ चीजों को महबूब बनाया है, इंसान पसंद करता है, कुछ चीजें इंसान के नजदीक महबूब है, पसंदीदा बनाई गई हैं, और वहीं कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको इंसान नापसंद करता है, जिसे हम नफा और नुकसान का पैमाना कहें। इंसान नफा को पसंद करता है, जो उसे अच्छा लगता है उसे पसंद करता है, और जो चीज उसे बुरी लगे उसे नापसंद करता है। शहवात का फितना यह है कि एक बात ऐसी हो जाए कि अल्लाह ताला का हुक्म एक हो, लेकिन आदमी का दिल कुछ और चाहता हो, आदमी का दिल कुछ और पसंद करता हो। मान ले नमाज़े फजर है, मान ले नमाज़े फजर है, हम और आप अल्लाह ताला का हुक्म अगर देखे तो हुक्म है बिस्तर छोड़कर अजान के साथ उठकर खड़े हो, और अल्लाह तौफीक दे तो अजान से पहले उठकर तहज्जुद के लिए खड़े हो, लेकिन नफ्स चाहता है आराम, नफ्स चाहता है नींद। ये फितना है मेरा और आपका, ये मेरे और आपके लिए फितना है, ये नमाज फजर के वक्त की नींद मेरे और आपके लिए फितना है। आदमी बहुत सारी चीजें कमाना चाहता है, बहुत कुछ करना चाहता है, लेकिन इस्लामी शरीयत उसे कहती है झूठ बोलना गुनाह है, धोखा देना गुनाह है, सूदी मामला करना गुनाह है। अब इन हराम चीजों से बचोगे तभी तुम अल्लाह ताला के पास कामयाब होगे। अब ये झूठ बोलकर आने वाला फायदा आदमी के लिए फितना है। आदमी सूद के जरिए दुनियावी माल में बढ़ता नजर आए जाहिरी तौर पर, यह आदमी के लिए फितना है। फितने का पहला दरवाजा क्या है भाइयों? पहला दरवाजा ये कि इंसान को कुछ चीजें पसंद होती, उन पसंदीदा चीजों को हासिल करने के चक्कर में आदमी अल्लाह को भूल जाए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को भूल जाए, इस्लाम की हिदायत को भूल जाए। आदमी पे आने वाला ये पहला फितना है कि आदमी ख्वाहिशात के चक्कर में, मरगूब चीजों के चक्कर में मुब्तला होकर, अपनी पसंदीदा चीजों को पाने के चक्कर में आदमी दीन के तकाजों को छोड़ दे,
बंदगी के तकाजों को छोड़ दे, अल्लाह की रजा और खुशनूदी को भुला दे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और इत्तेबा को भुला दे। ये फितने की पहली शक्ल शहवात के जरिए, ख्वाहिशात के फितने का पहला दरवाजा। और दूसरा दरवाजा क्या है? कहा इंसान बहुत सारे नुकसान से डरता है, बचना चाहता है, मार नहीं खाना चाहता, माल नहीं गवाना चाहता, जान नहीं गवाना चाहता, अपनी महबूब चीजों को गवाना नहीं चाहता, लेकिन दीन पे अमल करने के लिए उसे बहुत सारी चीजों को गवाना पड़ता है। कई बार आदमी हक बात बोलता है, हक बोलने की वजह से सताया जाता है, आदमी के लिए अब ये फितना है, हक बोले सताया जाए या सताए जाने के डर से हक बोलना छोड़ दे, ये आदमी की आजमाइश होती, ये फितना होता है। आदमी इस दुनिया के अंदर दीन पे साबित कदम रहना चाहता है, लेकिन साबित कदमी के नतीजे में उसे बहुत कुछ गवाना पड़ता है, बहुत कुछ कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। यह आदमी के लिए फितना है, यह आजमाइश है कि आदमी दीन के तकाजों को पूरा करके कुर्बानी देता है या कुर्बानी से भागकर अपने दीन को कुर्बान कर देता है, यह फितना है। भाइयों, ये दो किस्म के फितने, एक है ख्वाहिशात में से पहली किस्म, वो जो महबूब चीजें, और दूसरी चीज है जो चीजें नापसंदीदा। महबूब चीजों को हासिल करने के चक्कर में दीन जद में आ जाए, या नापसंदीदा बातों से बचने के चक्कर में आदमी दीन की कुर्बानी देने पे आ जाए, ये ख्वाहिशात का फितना है। और ख्वाहिशात के फितने की यह तफसील है भाइयों, वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं इसकी मिसालें ज्यादा आपके सामने दूं, लेकिन आप ये समझिए, इब्ने कय्यिम ने लिखा है कि इंसान को अल्लाह ताला जिन फितनों में मुब्तला करता है ना, उनमें की पहली किस्म ये शहवात का फितना है, ख्वाहिशात का फितना। अब इंसान की ख्वाहिशें क्या क्या हैं? अल्लाह ने खुद बयान फरमाया, ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवात मिनन निसाई वल बनीन वल क़नातीर अल मुक़न्तरति मिनल ذهب वल फिद्दा वल खैल अल मुसव्वमति वल अनआम वल हर्थ। इंसान के अंदर अल्लाह ने क्या क्या ख्वाहिशें रखी हैं कि जिन ख्वाहिशों के जरिए आदमी आजमाया जाता है। हुब्बु शहवाति मिनन निसा, मर्द है तो उसे औरतों की ख्वाहिश है, औरत है तो उसे मर्दों की ख्वाहिश है, और अगर इंसान शादीशुदा जिंदगी जी रहा है औलाद की उसे ख्वाहिश है। वल क़नातीर अल मुक़न्तरति मिनल ذهب वल फिद्दा, सोने और चांदी के ढेर, रुपयों पैसों की का बैंक बैलेंस बढ़ाना, रुपयों और पैसों की कसरत, खूब माल कमाने का लालच है। वल क़नातीर अल मुक़न्तरति मिनल ذهب वल फिद्दा वल खैल अल मुसव्वमा, बिल्कुल कसे हुए नकील कसे हुए घोड़े, यानी एकदम अच्छी सवारियों की आदमी को ख्वाहिश है। वल अनआम, बहुत बड़ी बहुत ज्यादा चौपाए पालना चाहता है, जानवर पालना चाहता है, नए जमाने में आप कहें बड़ा लंबा चौड़ा बिजनेस बनाए रखना चाहता है। वल हर्ज, यह आदमी खेती बाड़ी करना चाहता है, नए जमाने में कहीं इंडस्ट्रियां लगाना चाहता है। ये सारी ख्वाहिशें हैं, इन ख्वाहिशों में आदमी को आजमाया जाता है। हर कदम पे आदमी की आजमाइश होती, हर कदम पे उसके सामने सवाल खड़ा होता है। एक तरफ अल्लाह का हुक्म है, दूसरी तरफ अपनी ख्वाहिशात है, एक तरफ रसूलुल्लाह की हिदायत है, दूसरी तरफ एक अपने नफ्स की मरगूब चीज है। इंसान इसे अपनाता है कि इसे अपनाता है, किसको मुकद्दम रखता है? ये फितनों की पहली शक्ल है जिसमें हर इंसान मुब्तला किया जाता है। हम सब आजमाए जाते हैं, हम सुबह शाम आजमाए जाते हैं, और यही आजमाइश मेरे और आपके दीन और ईमान का तकाजा। इस दुनिया में अल्लाह ताला ने हमें आजमाने के लिए पैदा किया, क्यों? इसलिए कि ईमान के बदले आखिरत में जो जन्नत अल्लाह ताला ने देने का वादा फरमाया है ना, वो जन्नत बड़ी गैर मामूली चीज है। अल्लाह के नबी ने क्या बात बयान फरमाई? कहा जन्नत का एक बारिश हिस्सा, जन्नत का एक बारिश हिस्सा दुनिया और दुनिया में जो कुछ है उससे कहीं ज्यादा कीमत है। आप दुनिया की सारी नेमतें, दुनिया के बड़े से बड़े महल्लात, दुनिया की बड़ी से बड़ी नेमतें, दुनिया के बड़े से बड़े मराती, जो कुछ है दुनिया के अंदर, एक बारिश जन्नत के मुकाबले में ये दुनिया की पूरा सारी नेमतें हेज हैं, सारी दुनिया बेकार है एक बारिश के मुकाबले में। और जन्नत अल्लाह ताला कम से कम जो एक इंसान को देने वाला है वो कितनी आपको मालूम है? अल्लाह के नबी ने फरमाया जन्नत में जो सबसे आखिरी इंसान दाखिल होगा ना, सबसे आखिरी जो इंसान जन्नत में दाखिल होगा उसको अल्लाह तबारक व तआला क्या देगा? अल्लाह के नबी ने बड़ी तफसील से बयान फरमाया, कहा जहन्नम में जन्नती जन्नत में भेज दिए जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में भेज दिए जाएंगे। अब जहन्नम में ईमान के साथ
बदामनी गुनाह ज्यादा करने के नतीजे जो जिनको जन्नत जहन्नम में भेजा गया होगा ना, यानी गुनहगार मोमिन मुवाहिद है लेकिन गुनहगार है, ऐसे गुनहगार जिनकी तौहीद में कमजोरी की वजह से उनके गुनाह माफ नहीं हो सके, जिनका ईमान तो था लेकिन गुनाह इतने ज्यादा थे कि अल्लाह ने उनको जहन्नम में जलाया, वक्ती तौर पे भेजा, उनमें से अल्लाह ताला रफ्ता रफ्ता सबको निकालता जाएगा। अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया जहन्नम से सबसे आखिरी जो इंसान निकलेगा ना या निकाला जाएगा सबसे आखिर में, वो इंसान जब अल्लाह तबारक व तआला से कहेगा कि अल्लाह ताला मुझे जहन्नम से सिर्फ निकाल के बाहर डाल दे और कुछ नहीं, अल्लाह तबारक व तआला कहेगा अच्छा अगर जहन्नम से निकाल दूं तो और कोई सवाल नहीं करोगे? कहा नहीं है मेरे रब, बस जहन्नम से निकाल देना और कुछ नहीं मांगूंगा। अल्लाह ताला उसको जहन्नम से निकाल कर बाहर डाल देगा, आखिरी इंसान जो जहन्नम से निकलेगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया थोड़ी देर बाद वो बंदा ये कहेगा अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से निकाल ही दिया है तो अब एक कर्म और करना कि मुझे जन्नत से जरा करीब कर देना, अब जहन्नम से तो निकाला गया हूं अब मुझे जन्नत से जरा करीब कर देना। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जन्नत के करीब एक दरख्त के साये में उसे रख देगा, वो आदमी वहां जाएगा जाने से पहले अल्लाह पहले ही पूछेगा अगर वहां तक पहुंचा दो आगे कोई और सवाल तो नहीं करेगा, वो कहेगा नहीं मेरे रब बस इतना ही मेरा मुतालबा मुझे जन्नत से करीब कर दे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह ताला वहां पहुंचा देगा, अब जन्नतियों की मजलिसों की वो खुशियां वो हंसने बोलने का मंजर वो आवाजें वो सारी चीजें उसके कान में पड़ती रहेंगी तो वो अल्लाह ताला के सामने कहेगा ऐ मेरे रब इतना कर्म किया है तो एक कर्म यह कर देना कि मुझे जन्नत में भी दाखिल कर देना। अल्लाह ताला कहेगा कि तुमने तो कहा था कुछ मांगूंगा नहीं अब ये क्या है, कहेगा है मेरे रब एक मर्तबा जन्नत में दाखिल कर देना मैं तुझे और इसके बाद और कोई सवाल नहीं करूंगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेगा और करते हुए अल्लाह तबारक व ताला उसे जो जन्नत देगा वो क्या होगी। अल्लाह के नबी ने मुख्तसर महदीस मुख्तसर करके आपको बता दो, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला उससे कहेगा, अल्लाह ताला उससे कहेगा जा इस जन्नत में दुनिया जितनी थी दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत तुझ अकेले को मैं अता करता हूं। मेरे भाइयों ये देखो याद रखो जन्नत बहुत कीमती चीज है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अला इन सिलातल्लाह गालिया, लोगों सुनो अल्लाह ताला जो सामान तुम्हें दे रहा है ना जो इनाम तुम्हें दे रहा है वो बहुत कीमती है। अला इन सिलातल्लाह जन्नत, अल्लाह जो चीज तुम्हें बेच रहा है जो दे रहा है तुमको वो अल्लाह ताला की जन्नत है। मैंने कहा एक बारिश दुनिया में माफिया से ज्यादा बेहतर है और अल्लाह कम से कम जो जन्नत एक बंदे को देगा वो इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत अल्लाह देगा। इतनी बड़ी जन्नत क्या बगैर इम्तिहान के मिल जाएगी, बगैर आजमाइश के मिल जाएगी, यहां अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान किए बगैर मिल जाएगी, यहां हमें और आपको आजमाए बगैर मिल जाएगी? नहीं मिलेगी। भाइयों यही है कि अहसीब अन्नस वयुतरकू, क्या लोगों ने यह समझ रखा है कि उन्हें छोड़ दिया जाएगा वहुम ला युफ्तनून, उन्हें आजमाया नहीं जाएगा, आजमाया जाएगा। इसीलिए जब कभी दुनिया में अल्लाह की खातिर किसी चीज को कुर्बान करने का मौका आए ना जरा बराबर झिझक ना दिखाओ। ये अल्लाह की राह में शहादत की हम बात करते हैं ना, अल्लाह की राह में जान कुर्बान कर देना, याद रखना जान कुर्बान करने के मौके कम आते हैं, असल चीज होती है ख्वाहिशात को कुर्बान करना। और जिस बंदे में ख्वाहिशात को कुर्बान करने की ताकत नहीं होती ना वो आदमी जान भी कुर्बान नहीं कर सकता। शहादत की इब्तिदा असल में होती है ख्वाहिशात की कुर्बानी से, शहादत की इब्तिदा होती है शहवात की कुर्बानी से। एक ईमान वाले को इस फितने को समझना चाहिए कि मेरी और आपकी जिंदगी शहवात के फितनों में घिरी हुई है, ख्वाहिशात के फितनों में घिरी हुई है। हम सब आजमाए जाते हैं, सुबह आजमाए जाते हैं, शाम आजमाए जाते हैं, घर में आजमाए जाते हैं, बाजार में आजमाए जाते हैं, तन्हाई में आजमाए जाते हैं, मजलिसों में आजमाए जाते हैं, अपने जाती मामलात में आजमाए जाते हैं, समाज और मुआशरे के खानदान कबीले के मामलात में आजमाए जाते हैं। हमारे और आपकी जबान आजमाई जाती है, हमारी और आपकी आंखें आजमाई जाती हैं, हमारे और आपके आजाए जवाने आजमाए जाते हैं, मेरे और आपके जहनो दिमाग में आने जाने वाले ख्याल, मेरे और आपके दिल में पैदा होने वाले वसवसे, ये सब मेरे और आपकी आजमाइश का जरिया है। हमें एक इंसान को ऐसा होना चाहिए इन फितनों से वो आगा रहे, उसे पता रहे कि मैं कैसे आजमाया जाता हूं और कहां मुझे साबित कदम रहना है, यह आदमी को याद रखना चाहिए। मैंने कहा
علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے کہا اللہ تعالیٰ نے جو فتنے رکھے وہ فتنے دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک قسم کے فتنے خواہشات کے فتنے, شہوات کے فتنے, جن کا مختصرا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا, اور دوسرے قسم کے فتنے ہوتے ہیں شبہات کے فتنے. یہ شبہات کے فتنے کیا ہیں؟ یہ بدعتیں ہیں. سب سے پہلے دین کے نام پر, یاد رکھنا, دین کے نام پر دین کے اندر نئی باتیں نکل کر آئیں, دین کے نام پر دین کے اندر نئے نئے افکار و نظریات وجود میں آئیں, دین کے نام پر لوگوں کے سامنے ایسی باتیں آئیں جو ان کو اس ایمان سے ہٹا لے جائیں, اس ایمان سے دور کر لے جائیں, اس ایمان پر اطمینان جو تھا اس اطمینان کو ختم کر دیں, جو ایمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دیا تھا. یاد رکھنا میرے بھائیوں, اس دین کے اندر ایک بہت بڑی سچائی اللہ تعالیٰ نے رکھی. وہ کیا رکھی ہے معلوم آپ کو؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دین کے طور پر امت کے اندر باقی رکھا, اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے رکھی, اور یہ بھی بتا دیا کہ قرآن اور سنت کا جو معنی صحابہ تابعین تبع تابعین کو اللہ کے نبی نے سکھایا, صحابہ نے تابعین کو سکھایا, یہی تمہارا دین ہے. اب آپ اگر پوچھیں توحید کیا ہے, آپ کہیں قرآن کی آیتوں میں جو توحید ہے, احادیث میں جو توحید ہے, اور ان آیتوں اور حدیثوں کا جو معنی صحابہ نے سمجھا وہی توحید ہے. آپ سے اگر کوئی پوچھے تقدیر پر ایمان کا کیا مطلب ہے, جو قرآن کی آیتوں میں آیا, جو احادیث میں آیا, اور ان آیت اور احادیث کا جو معنی صحابہ نے سمجھا وہی تقدیر پر ایمان. صحابہ کے بارے میں ہمارا ایمان و عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ جو عقیدہ قرآن میں ہمیں سکھایا گیا, جو حدیث میں سکھایا گیا, اور جو صحابہ نے خود ان آیات اور احادیث کی روشنی میں سمجھ کر ہمیں بتایا ہے, جو ایمان اور عقیدہ قرآن و سنت میں دیا گیا ہے, اس ایمان اور عقیدے پہ جمے رہنا, ڈٹے رہنا, اصل میں یہ ہماری اور آپ کی ثابت قدمی ہے. لیکن اب آدمی ان کے اندر نئی باتیں, ان کے اندر نئے نئے خیالات, اور ایسے خیالات جو صحابہ میں نہیں تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تابعین کے بعد, صحابہ کے بعد تابعین میں نہیں تھے, جو اللہ کے نبی نے نہیں پڑھایا, جو صحابہ نے نہیں سمجھا, ایسی نئی باتیں, نئے نئے افکار اگر اٹھ کر آتے نا تو پھر یہ آدمی کے لیے آزمائش بن جاتے. میرے بھائیوں, آج ایک بہت بڑی بڑا مسئلہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس مسئلے کو ہمیں سمجھنا ہوگا, اس لیے کہ آج ہم فتنوں میں جو شبہات کا فتنہ ہے, ان فتنوں میں بہت زیادہ مبتلا ہیں. میں آپ کو بتاؤں, دوسروں کی بات اپنی جگہ. آپ اس حقیقت کو یاد رکھیں, قرآن میں اللہ نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ قرآن کو اللہ تعالیٰ نے کتاب ہدایت بنایا ہے. یہ قرآن کتاب ہدایت ہے, لیکن اسی قرآن کی بعض باتوں کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے فتنہ اور آزمائش بنایا ہے. اسی قرآن کی بعض باتوں کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ اور آزمائش بھی بنایا ہے, اور ایسا ہوتا ہے. قرآن گمراہ نہیں کرتا, لیکن لوگوں کے دل میں جب ٹیڑھ پن پیدا ہوتا ہے, خلل پیدا ہوتا ہے, لوگوں کی سوچ میں ذرا کچی آتی ہے, لوگوں کی سوچ اور سمجھ میں انحراف پیدا ہوتا ہے, قرآن میں اللہ نے یہ بات بیان کی, اسی قرآن کے ذریعے وہ گمراہ ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ, یہ بات بڑی اہم ہے, یاد رکھنا اللہ کے بندے. میں پھر کہوں, قرآن کتاب ہدایت ہے, قرآن گمراہ نہیں کرتا, قرآن ہدایت دیتا ہے, قرآن رہنمائی کرتا ہے. لیکن اسی قرآن میں اللہ نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ اس قرآن کی بعض باتوں کو جب وہ لوگ لیتے ہیں جن کی سوچ صحیح نہیں, جن کی کجی ہے, جن کی سمجھ میں کجی ہے, تو ان کی فکر کی کجی, ان کی سوچ کی کجی, ان کی سوچ کی گمراہی اسی قرآن کی بعض باتوں کو لے کر گمراہی کی راہ پہ نکل جاتی ہے. اور آج اگر آپ دیکھنا چاہیں نا, آپ کو قدم قدم پہ ایسے دسیوں ملیں گے جو قرآن پڑھ کر لوگوں کو گمراہ کریں گے, حدیث کا حوالہ دے کر لوگوں کو گمراہ کریں گے. یاد رکھنا, قرآن و حدیث گمراہی نہیں, اور قرآن و حدیث پہ عمل کرنا گمراہی نہیں. قرآن و حدیث کو ویسے ماننا جیسے صحابہ نے مانا, جیسے تابعین نے پڑھا, یہ عین ہدایت ہے. لیکن اگر قرآن کو لیا لیکن ویسے نہیں لیا جیسے صحابہ نے لیا, قرآن کو لیا حدیث کو چھوڑ دیا, حدیث کو لیا لیکن صحابہ کی سمجھ کو چھوڑ دیا, تو پھر یہ بات یاد رکھنا, اسی قرآن کے ذریعے لوگ گمراہی کے راستے پر جائیں گے اور وہ خود اس کے ذمہ دار ہوگی. کہاں کہا اللہ نے؟ آپ پوچھ سکتے ہیں نا کہ اللہ نے قرآن میں کہاں یہ بات بیان کی؟ میں دو آیتوں کا حوالہ دیتا. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں ایک مسئلہ بیان کیا, اللہ نے
مچھر کی مثال بیان فرما. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها. اللہ تعالیٰ نے مچھر کی مثال بیان کی اور بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات کہی, یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. اللہ تعالیٰ اسی مثال کے ذریعے بہت ساروں کو ہدایت بھی دیتا ہے اور اسی مثال کے ذریعے بہت ساروں کو گمراہ بھی کرتا ہے. اللہ بہت ساروں کو اسی مثال کے ذریعے گمراہ بھی کرتا ہے. اور آگے اللہ نے یہ بھی کہہ دیا, وما یضل به الا الفاسقین. لیکن یاد رکھنا گمراہ کون ہوتے ہیں, گمراہ کن کو اللہ تعالیٰ کرتا ہے؟ الفاسقین, جو فاسق ہوتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے دائرے سے نکل جاتے ہیں, جو صحیح راستے کی حدود کو پھیلانتے ہیں, جو صحیح منحص صحیح راستے کو چھوڑ کر آگے نکل جاتے ہیں, جو فاسق ہوتے ہیں, بندگی کے دائرے سے آگے نکلتے ہیں, بے لگام ہوتے ہیں, آزاد خیال ہوتے ہیں, وہ کسی ضابطے کو ماننا نہیں چاہتے. 1400 سال سے قرآن کا, سنت کا, حدیث رسول کا جو معنی و مفہوم چلا آیا ہے اس کو نہ لے کر نئے معنی کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, ہم قرآن سیدھے سمجھیں گے, ہم قرآن سیدھے سمجھائیں گے. آپ سمجھ لینا, وما یضل به الا الفاسقین, جو بندگی کی اس طے شدہ راستے سے نکلتے ہیں, حد سے آگے نکلتے ہیں. فاسق وہ جو حد اطاعت سے باہر نکلے, جو بندگی کے دائرے سے باہر نکلے, ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ قرآن کی ذکر کردہ مثالوں ہی سے گمراہ کرتا ہے. وما یضل به الا الفاسقین, یضل به کثیرا ویہدی به کثیرا. اور دوسرا مقام اللہ نے سورہ آل عمران کے آخری ابتدائی میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا, هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب واخر متشابہات. اللہ نے کہا, اللہ تعالیٰ نے الکتاب قرآن کو نازل کیا, اس میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اس میں آیات محکمات ہیں. آیات محکمات کا ایک معنی مفسرین نے بیان کیا, وہ آیتیں جن کا معنی بالکل واضح ہے, دو ٹوک ہیں, جن کے سمجھنے میں کوئی اشکال نہیں پیدا ہوتا, کوئی شبہ نہیں پیدا ہوتا. لیکن اخر متشابہات, کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کا معنی فوری طور پر واضح نہیں ہوتا, وہ اہل علم کی سمجھنے کے بعد آپ کی سمجھ میں آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, جن کے دلوں میں ٹیڑھ پن ہے, خلل ہے, فیتبعون ما تشابہ منہ, وہ کیا کرتے ہیں؟ قرآن کی واضح آیتوں کو چھوڑ کر ایسی آیتوں کو لیتے ہیں جن کے معنی کے سمجھنے میں ان کے اپنے خلل کی وجہ سے اشتباہ پیدا ہو تو کیا ہوتا ہے؟ فیتبعون ما تشابہ منہ, ایسی متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ابتغاء الفتنہ. حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ فتنے کے متلاشی ہیں, فتنے میں مبتلا ہونا چاہتے ہیں, ابتغاء الفتنہ. قرآن کی اس آیت نے مسئلے کو صاف کیا کہ اگر آدمی قرآن کی آیتوں کو بھی صحیح طریقے سے نہ لے, ویسے نہ لے جیسے صحابہ نے لیا, قرآن کو قرآن کی آیتوں کی روشنی میں, قرآن کو احادیث کی روشنی میں, اور قرآن کو ویسے نہ سمجھے جیسے صحابہ نے نہیں سمجھا نا, تو پھر انہی میں سے بعض آیتیں بعض لوگوں کے لیے فتنہ بن جاتی ہیں. اور یہی بات آج کے دور میں ہم نوجوانوں کو سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے. میرے بھائیوں, اجازت نہیں دیتا وقت کہ میں آپ کے سامنے اس وقت پائے جانے والے فتنوں کا لمبا چوڑا تذکرہ کروں, لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گا, یوٹیوب کی دنیا میں, فیس بک کی دنیا میں اس وقت ایسے ایسے مبلغ اور داعی بنے بیٹھے ہوئے ہیں, عربی زبان نہیں آتی, قرآن کی تفسیر کرتا ہے. یہ آزمائش نہیں تو کیا ہے لوگوں کے دین و ایمان کی؟ آپ بتاؤ, میں اگر کہوں مجھے تیلگو زبان نہیں آتی اور تیلگو زبان کی کسی کتاب پہ آپ کے سامنے اظہار خیال کرو, میری بات کی ویلیو کیا ہوگی آپ کے پاس؟ آپ کہیں گے کیسے بھروسہ کر لیں کہ تم جو کہہ رہے ہو وہ صحیح ہے, تم تیلگو جانتے نہیں ہو, تیلگو کتاب پہ کیسے گفتگو کر سکتے ہو؟ اللہ کے بندو, کیا اتنی سمجھ تمہیں نہیں ہے کہ ایک آدمی عربی زبان نہیں جانتا؟ اور قرآن تو وہ کلام ہے اللہ تعالیٰ کا کہ چھوٹی موٹی عربی زبان سے بھی آدمی کا ماحق کو وہ قرآن کو پوری طرح نہیں سمجھ سکتا. ایسے ایسے ظالم ہیں, ایسے ایسے فتین ہیں, ایسے ایسے لوگ ہیں اس یوٹیوب پر آپ کو ملے گا, کھلے عام اعتراف کرتے ہیں عربی زبان پوری طرح نہیں جانتے, لیکن قرآن کی ایک نئی تفسیر کرتے ہیں, قرآن کا ایک نیا معنی بناتے ہیں. اور تعجب کیا ہے معلوم؟ ایسے لوگوں کو سننے والوں کی تعداد ملینز میں ہے. یہ ہے وہ فتنہ جسے اللہ ابن قیم نے کہا, شبہات کے فتنے میں لوگ مبتلا ہوتے ہیں. ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے, ان هذا العلم دین
دین کے نام پہ جب کوئی بات سیکھو نا تو سمجھنا یہ کوئی تفریح کا سامان نہیں, یہ کوئی شوق کی تکمیل نہیں. انہا علم دین, یہ علم دین ہے. فانظروا عمن تاخذون دینکم, دین لینے سے پہلے دیکھ لو لے کس سے رہے ہو. آج معاف کرنا میرے بھائیوں, یہ مسئلہ ہمیں یاد رکھنا ہوگا. آپ نے سنا ہوگا اکثر فیس بک کی دنیا میں, یوٹیوب کی دنیا میں, سوشل میڈیا کی دنیا میں اکثر ایک بات کہی جاتی ہے کہ ڈاکٹر, انجینئر, برادرز وغیرہ کو نہیں سننا چاہیے. اس مسئلے کو لوگ الگ الگ انداز سے لیتے ہیں, لیکن میں آج آپ کے سامنے مسئلے پہ گفتگو نہیں کروں, صرف ایک پہلو میں بتانا چاہوں. جو علماء کرام اس مسئلے پہ گفتگو کر رہے ہیں اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس قرآن کو سمجھنے سمجھانے کے لیے جو علمی قابلیت چاہیے وہ ابتدائی اور سطحی معلومات یا عربی زبان سیکھے بغیر آدمی کے اندر پیدا نہیں ہو سکتی. آج آپ چھوٹے موٹے مسائل ایک آدمی سے, ایک ڈاکٹر سے, ایک انجینئر سے, ایک فلاں سے, کسی سے بھی آپ سن رہے ہیں, کیا ضمانت ہے کہ ایک مرتبہ اس سے متاثر ہو جانے کے بعد کل ایمان اور عقیدے کے کسی مسئلے میں وہ اگر گمراہ ہوا تو آپ بھی اس کے پیچھے گمراہ نہیں ہوں گے؟ اسی لیے آپ سے کہا جاتا ہے کہ دین کس سے لے رہے ہیں اس مسئلے کو آپ سمجھیں. میرے بھائیوں, میں واپس لوٹ کر آتا ہوں. میں نے کہا کہ آپ یہ بات یاد رکھیں, آج کے دور کا مسئلہ کیا ہے؟ دین و ایمان کے نام پہ فتنے. آج قرآن کی آیتیں پڑھ کر لوگ پھیلا رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, یوٹیوب پر ایک ایسا فتنہ بھی ہے جو قرآن پڑھ کر بتاتا ہے کہ آسمانی کتابیں کئی کتابیں نہیں, صرف ایک ہی کتاب آسمانی کتاب ہے, وہی تورات ہے, وہی انجیل ہے, وہی قرآن ہے, وہی سب کچھ. ایسے بھی فتنے ہیں جو قرآن پڑھ کر بتاتے ہیں کہ قرآن صرف آسمانی کتاب نہیں, آسمانی کتاب ہے, ساری آسمانی کتابوں کا انکار قرآن پڑھ کر کرتا ہے. اور ایسا شخص ہے, میں نام نہیں لوں گا اس لیے کہ آپ کی ایک عادت ہے, جس فتنے کو دیکھتے ہیں اس کے پیچھے دوڑتے ہیں آپ, اور نہیں چاہتا کہ آپ جا کر اس کو سنیں, لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ قرآن پڑھ کر وہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ آسمانی کتاب صرف ایک ہے, وہی کتاب موسیٰ کو دی گئی, وہی کتاب عیسیٰ کو دی گئی, وہی کتاب ان سے پہلے حضرت ابراہیم کو دی گئی, وہی کتاب پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی. ایسے فتنے بھی قرآن کی آیتیں پڑھ کر گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آپ ایسے بھی لوگوں کو جانتے ہیں. اسی یوٹیوب پر ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ کے نبی کی احادیث پڑھ کر بغض صحابہ, صحابہ کی دشمنی کا سبق پڑھاتے ہیں, صحابہ کی احادیث, اللہ کے نبی کی احادیث صحابہ سے محبت سکھاتی ہیں, اسے دین و ایمان قرار دیتی ہیں. آپ کو ملیں گے ایسے فتنے جو حدیث رسول پڑھ کر آپ کو صحابہ کی محبت سکھانے کے بجائے آل بیت رسول سے محبت کے نام پر صحابہ سے دشمنی سکھاتے ہیں. حدیث رسول کیا سکھاتی ہے؟ حدیث رسول سکھاتی ہے کہ آل بیت رسول یعنی خاندان رسول یعنی اللہ کے نبی کے گھرانے سے بھی محبت کرو, اور اصحاب رسول یعنی نبی علیہ السلام کے صحابہ سے بھی محبت کرو. آپ کو پتا ہے اسی احادیث کو پڑھ کر لوگ صحابہ کی بغض, صحابہ کا بغض اور صحابہ کی نفرت لوگوں کو سکھا رہے ہیں. میرے بھائیو, میں تفصیل میں گئے بغیر جو پیغام اصل میں دینا چاہتا ہوں وہ کیا ہے, ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ یہ جو فتنے ہیں وہ پہلے قسم کے فتنوں کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہیں. آدمی جو پہلے قسم کے گناہ, خواہشات کے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے نا, وہ آدمی گناہ کو گناہ سمجھ کر کرتا ہے, خواہشات کو شرمندگی کے ساتھ اپناتا ہے کہ ہاں میں غلط کر رہا ہوں. لیکن یہ جو شبہات کا فتنہ ہوتا ہے نا, آدمی جری ہو کر اپناتا ہے, میں ہدایت پہ آ رہا ہوں, میں حق بات کہہ رہا ہوں, میں ہدایت کی طرف لے جا رہا ہوں, یہ بہت بڑا فتنہ ہے. اسی لیے یاد رکھو میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے ہمارے اور آپ کے سامنے فتنوں کے سلسلے میں ایک واضح منہج رکھا. کم وقت ہے میرے پاس, میں میرے وقت کے اندر کچھ بنیادی باتیں رکھ کر اپنے موضوع کو سمیٹنا چاہتا ہوں. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ہم حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ تم میں سے کس نے اللہ کے نبی سے فتنوں کے بارے میں حدیث سنی؟ حضرت حذیفہ نے کہا میں نے سنی ہے, اور حدیث سنائی, کہا اللہ کے نبی نے فرمایا فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ, اور ایک روایت میں فتنۃ الرجل فی امالہ و اہلہ و جارہ تکفرہ الصلاۃ و الصدقہ, اور ایک روایت میں وصیام. اللہ حضرت
हुज़ैफ़ा ने कहा मैंने ये हदीस सुनी है कि आदमी अगर अपनी औलाद के फितने में, अपनी बीवी के फितने में और अपने माल के फितने में और एक और रिवायत के मुताबिक अपने अड़ोस पड़ोस के फितने में मुब्तला हो जाता है, यानी इनकी दोस्ती में, इनकी मोहब्बत में, दीन में समझौता कर रहा है, कई गलतियां कर रहा है, ऐसी गलतियों को अल्लाह ताला नमाज के जरिए माफ कर देता है, सदका खैरात करता है तो अल्लाह ये गुनाह माफ कर देता है, बंदा रोजे रखता है तो ये गुनाह अल्लाह ताला माफ कर देता है। ये कौन से फितने, अगर हम समझ सके, ये शहवात के फितनों की बात हजरत हुज़ैफ़ा बयान कर रहे हैं। कहा मैंने अल्लाह के नबी से ये हदीस सुनी है कि आदमी के अपने घर, अपने माल और अपने पड़ोस के मामले में जो फितने हैं उसमें मुब्तला होता है, उसको उसकी नमाज, उसका रोजा, उसका सदका और खैरात मिटा देते, कफारा बन जाते। हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने कहा लैसा हादा असअलुक, कहा मैं इन फितनों के बारे में नहीं पूछ रहा, وَإِنَّمَا أَسْأَلُكَ عَنْ فِتَنٍ تَمُوجُ كَمَوْجِ الْبَحْرِ, कहा मैं उन फितनों के बारे में पूछ रहा हूं जो फितने उठेंगे तो ऐसे उठेंगे जैसे समंदर की कोई बहुत बड़ी लहर है। आचार्य ही ने हदीस में लिखा हजरत उमर इब्ने खत्ताब ये जो सवाल कर रहे हैं ये शुबहात के फितनों के बारे में, ये शुबहात के फितनों के बारे में, ये बिदातों के बारे में जो लोगों के दीन आमा ईमान की आजमाइश बन जाएंगे उसके बारे में पूछ रहे थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबी के सवाल पे हजरत हुज़ैफ़ा ने कहा कि उमर आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं, इसलिए कि आपके और इन फितनों के दरमियान एक दरवाजा। हजरत उमर ने पूछा क्या वो दरवाजा खोला जाएगा या तोड़ा जाएगा, हजरत हुज़ैफ़ा ने कहा वो दरवाजा तोड़ा जाएगा। हजरत उमर ने कहा तब इसका मतलब ये हुआ दरवाजा खुलता तो बंद हो सकता था, तोड़ा जाए तो फिर बंद करने का सवाल नहीं, और हमेशा ये फितनों का दरवाजा खुला रहेगा। भाइयों हदीस के इस टुकड़े का सीधा मतलब ये है कि लोगों के शुबहात के हवाले से जो फितने लोगों के पास आएंगे ये हजरत उमर के जमाने के बाद से शुरू हुए और ये फितने चलते रहेंगे, बाकी रहेंगे। और ये फितने कौन से होंगे, तमौजू का मौजिन बहर, ये बड़े बड़ी समंदरी लहर की तरह उठेंगे। आपने देखा है कभी साहिल समंदर पे तैरने वाला अच्छे से अच्छा माहिर तैराक भी होना, समंदर की लहर जब अपनी पूरी कुव्वत के साथ आती है माहिर से माहिर आदमी की तैराकी जवाब दे जाती, वो तैर नहीं पाता है। आपने देखा समंदर में जब तूफानी लहरें उठती है ना, छोटे छोटे जहाज तो दूर की बात, बड़े बड़े स्टीमर तक अपनी जगह पे हिल के रह जाते हैं, बहुत सारे तो डूब जाते हैं। भाइयों हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के इन जुमलों की गहराई को समझो, ये शुबहात के फितने हर किसी को ले डूब सकते हैं, ऐसे फितनों के बारे में हमको फिक्र करने की जरूरत है। और अल्लाह के नबी ने इन्हीं फितनों के बारे में बयान करते हुए कहा, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया बादिरू बिल अमाल फितनन कक़ितअल लैल अल मुज़लिम, ऐसे फितने जो अंधेरी रात के टुकड़ों की शक्ल में एक के बाद एक आएंगे, उन फितनों के आने से पहले अमल कर लो, नेकियां कर लो। क्यों, इसलिए कि जब ये फितने आएंगे ना क्या होगा, अल्लाह के नबी ने कहा अंधेरी रात की टुकड़े, अलैहिम ने कहा हर फितना इतना ज्यादा आदमी के सामने अंधेरा ले आएगा, वो हकीकत को देख नहीं पाएगा, वो हिदायत को देख नहीं पाएगा, अंधेरे में जैसे कुछ नहीं दिखाई देता, बहुत सारे लोगों को यह समझ ही में नहीं आएगा हक किधर है, बातिल किधर है, हिदायत क्या है, गुमराही क्या है। ऐसे फितने आएंगे और पै दर पै आएंगे, एक खत्म नहीं होगा दूसरा आएगा, दूसरा नहीं आएगा तीसरा आएगा, जैसे रात के अलग अलग पहर अलग अलग हिस्से मुसलसल आते फितने मुसलसल आएंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया जब ये फितने आएंगे ना तो लोगों का यह हाल होगा कि युस्बिहु रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह में आदमी ईमान की हालत में सुबह करेगा, शाम होते होते काफिर हो जाएगा, व युमसी मुमिना, शाम ईमान की हालत में करेगा, व युस्बिहु काफिरा, लेकिन सुबह होते होते वो काफिर हो जाएगा। मेरे भाइयों इन फितनों से अपने आप को बचाने की कोशिश करो, ये फितने आपके गली मोहल्ले में हो सकते हैं, ये फितने आपकी बस्ती में हो सकते हैं, आपके सूबे में, आपके मुल्क में हो सकते हैं। तरीका क्या होगा, तरीका यही हिदायत के मेयार को पहचानो, कुरान और सुन्नत ये दीन है, और इस कुरान और सुन्नत का जो माना वो मफ़हूम सहाबा ने समझा, ताबीन ने समझा, तबे ताबीन ने समझा, वही दीन है, वही हक है, वही हिदायत है। और इससे हटकर अगर कोई कुरान सिर्फ बात करे, हदीस को ना जिक्र करे, आप समझ जाना आपके सामने फितना आ रहा है। अगर कोई कुरान और हदीस कहे
लेकिन साहब और ताबीन की समझ को नजरअंदाज करने की बात करें, समझ जाना आप फितरे में पड़ रहे हैं। अगर कोई आदमी ये नई बात करे जो आज तक उम्मत के 1400 साल के अंदर आपको नजर नहीं आई, आप समझ जाना कि आप फितने में हैं। ये देखने की जरूरत नहीं कि वो कितना प्रैक्टिकल लगता है, कितना ज्यादा लॉजिकल लगता है, कितना ज्यादा आपके हिसाब से एक्यूरेट लगता है, कितना ज्यादा मैथमेटिकली आपको करेक्ट लगता है। इन सब चीजों के चक्कर में मत पड़ो। हिदायत का जो मेयार अल्लाह ने मुकर्रर किया उस पर साबित कदम रहो। मेरे भाइयों, ऐसे फितनों के दौर में हमें करना क्या चाहिए? मैं मुख्तसरन आपके सामने दो तीन बातें रख देता हूं। देखिए, सबसे पहले तो हम सभी को, अवाम और खवास को, अपनी जगह पे ये काम ये करना चाहिए कि फितनों से अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगा करें, दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा कि अल्लाह ताला हर किस्म के जाहिरी और बातिनी फितनों से अल्लाह हमारी हिफाजत करे। हमेशा दुआ करें आप। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं देखें ना, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआएं हैं, इन दुआओं के अंदर आपको जिन जिन चीजों से पनाह मांगी गई दिखती है, उनमें से एक बड़ी चीज फितने भी हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के अखीर में तशहुद में पढ़ी जाने वाली जो दुआ सिखाई, उसमें भी अल्लाह के नबी ने फितनों से पनाह मांगी है। और उसके अलावा भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपको ये अदब मिलता है अपने आप के लिए, अपनी औलाद के लिए, अपनी कौम और मिल्लत के लिए, फितनों से नजात, फितनों से पनाह की दुआ करें आप। सबसे पहला काम यह होना चाहिए कि आप और मैं फितनों से पनाह मांगे, यह पहला काम हमारा और आपका होना चाहिए। दूसरा काम क्या होना चाहिए मेरे भाइयों? दूसरा काम यह होना चाहिए फितनों के सिलसिले में कि जब कभी कोई नया आदमी खड़ा हो, कोई नई बात करे, फौरन लपक कर उसके पीछे मत जाओ अल्लाह के बंदे। आप ये बात याद रखो, एक बड़ी अहम बात आप याद रखो। ये बात अक्सर उल्टी बताई जाती है, आज आपको मैं सही रुख पे बता रहा हूं। याद रखना, अल्लाह ताला ने अंबिया का वारिस उलमा को बताया, उलमा को अल्लाह ने अंबिया का वारिस बनाया। जब कभी कोई नई दावत, नया पैगाम खड़ा हो ना, तो जब तक उम्मत के मारूफ उलमाए किराम जब तक उस दावत के साथ ना खड़े हो, आपको उसकी तरफ आगे बढ़ना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि उम्मत के सारे उलमा गुमराह हो जाए और एक आदमी डॉक्टर, इंजीनियर, फुला या कोई एक आदमी खड़ा होकर कहे मैं अकेला हिदायत पर हूं, बाकी सारी उम्मत गुमराही पे। ये दावा करने वाला खुद गुमराह है। मैं आपको बताऊं, खवारिज बड़े अजीब और गरीब किस्म के अफकारों नजरियात लोगों को पढ़ाया करते। एक खारिजी ने एक नौजवान को मुतासिर कर लिया, अपनी जो फिक्र है उससे मुतासिर कर लिया, और उसके बाद ये दोनों गए उमरा करने के लिए। उमरे के दौरान ये दोनों तवाफ कर रहे हैं। तवाफ के दौरान उस खारिजी ने नौजवान से कहा, ये देख रहे हो हमारे अतराफ अकनाफ ये भीड़ है, इस पूरी भीड़ में कोई मुसलमान नहीं, सिर्फ तू और मैं मुसलमान। इसलिए कि खवारिज की बिदअत यह है कि वो अपने अलावा सबको काफिर मानते हैं, वो तकफीरी हैं, वो लोगों को काफिर करार देने वाले। उसने कहा ये जो सारे लोग हैं ना, सब काफिर हैं, सिर्फ तुम है और मोमिन है, मुसलमान है। अल्लाह के बंदो, अल्लाह ताला फितरत को बाकी रखे। वो नौजवान फितरती का फितरी तौर पर अपनी फितरत में बाकी था, मुतासिर हुआ था, लेकिन अभी पूरी तरह से उसका दीवाना नहीं था। उसने अपनी जगह पे सोचा और उससे कहा, देखो मैं ये देखता हूं कि कुरान में अल्लाह कहता है अल्लाह की जो जन्नत है ना, उसकी वसत आसमान और जमीन के बराबर है। इतनी बड़ी जन्नत अल्लाह ने सिर्फ तेरे और मेरे लिए बनाई है, ये नहीं हो सकता। यहीं से समझ में आ गया तू गुमराह है, आज से तेरी राय से मैं तौबा करता। उसने तौबा की। ये नहीं हो सकता मेरे भाइयों कि उम्मत के उलमा जिनको अल्लाह ने अंबिया का वारिस बनाया, अल्लाह के नबी ने अल उलमा वरसतुल अंबिया का, ये सारे गुमराह हो जाए और आज यूट्यूब पे बैठकर कोई इंजीनियर है, कोई एडवोकेट है, कोई डॉक्टर है और कोई कुछ भी नहीं, बस इंटेलेक्चुअल है, कोई बस सूट बूट में आता है, कोई टी शर्ट में आता है, कोई नए अंदाज से बात करता है और कहते हैं उम्मत के सारे उलमा गुमराह। याद रखना अल्लाह के बंदो, उम्मत के बाज़ उलमा गुमराह हो सकते हैं, गुमराही की तरफ जा सकते हैं। उलमाए सू अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के अंदर यहूद और नसारा की तरह इसमें भी पैदा हो सकते हैं, लेकिन उनका इलाज भी अल्लाह ताला उलमाए हक के जरिए करेगा। लेकिन यह नहीं होगा उलमा सारे बिगड़ जाए और यह सब दीन के ठेकेदार बन के खड़े हो जाए, नहीं होगा। भाइयों मैं कहना क्या चाहता हूं,
दूसरी बात मैं कह रहा था कि जब कभी कोई फितना खड़ा होना, उसकी तरफ लपकना नहीं चाहिए आपको, आपको उसकी तरफ आगे बढ़ना नहीं चाहिए, आप अपनी जगह पे रखें। उलमा इकराम आपके सामने उस फितने को पहले देखेंगे, समझाएंगे और फिर उसके बाद बात को वाज़े करेंगे आपके सामने। देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस और हजरत हसन बसरी का एक कौल मैं आपको सुनाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रावी हैं, अल्लाह के नबी ने कहा, सतकूनु फितनुन, फितने आएंगे, القائد فيها خير من القائم والقائم فيها خير من الماشي والماشي فيها خير من الساعي। अल्लाह के नबी ने कहा ऐसे फितने आएंगे कि उन फितनों में बैठा हुआ आदमी खड़े हुए आदमी से बेहतर है, खड़ा हुआ आदमी चलने वाले से बेहतर है और चलने वाला आदमी दौड़ने वाले से बेहतर है। मतलब क्या हुआ, ये वो फितने जब खड़े होंगे ना दीन और ईमान के मामले में, इनकी तरफ लपकने के बजाय आपको पीछे रहना चाहिए। और कहा अल्लाह के नबी ने आगे, मन इस्तशरफा इस्तशरफत, इन फितनों की एक बहुत बड़ी खसूसियत होगी, जो आदमी झांक कर देखेगा ना, ये फितने उसे लपक लेंगे, कैच कर लेंगे। मेरे भाइयों, आज के नौजवान को समझना चाहिए, आप शुरू में सुनते हैं, मैं देखना चाहता हूं वो क्या कह रहा है, आप कहते नहीं नहीं मैं मानता हूं वो गुमराह है, बस देखना चाहता हूं मैं क्या कहना चाह रहा है। अल्लाह के बंदो, फितने की शुरुआत यहीं से होगी। नबी ने कहा मन इस्तशरफा इस्तशरफत, जो आदमी झांक कर देखना चाहता है ना तो ये फितने उसे लपक लेते हैं। अल्लाह के नबी ने हम और आपसे कहा, अगर दौड़ रहे हो तो कम से कम चलो, चलने से अच्छा है बैठ जाओ और खड़े हो जाओ, खड़े होने से अच्छा है बैठ जाओ, मामले जब खड़े हो तो जितने दूर रहो इन फितनों से उतना अच्छा है। मेरे भाइयों, मालूम ये हुआ, नए नए नारे उठे नौजवान उनकी तरफ लपकने के बजाय इंतजार करें, देखें कि जो बात आ रही है वो किस हद तक हक है किस हद तक बातिल है। हर दावत शुरू में बड़ी पुरकशिश होती है, ज्यादा दिन नहीं गुजरते उसकी हकीकत खुलकर आ जाती। इंतजार करो जब तक वो पहला जो तासुर है वो हटकर उस दावत के पीछे की हकीकत तुम्हारे सामने खुल कर आए, इंतजार करो। इसीलिए हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, अल फितनतु इज़ा अक़बलत अरफ़ाहा कुल्लु आलिम व इज़ा अदबरत अरफ़ाहा कुल्लु जाहिल। जब फितने आते हैं ना तो सबसे पहले उलमा उसको पहचानते हैं, और जब फितने खत्म होके चले जाते हैं ना तब हर जाहिल को मालूम होता है ये फितना था। इल्म चाहिए फितनों को पहचानने के लिए, आलिम होना पड़ता है अगर फितनों को पहचानना पड़ता है। आप क्या समझते हैं, अपने आप को बहुत ज्यादा समझदार समझते हैं, आप समझदार होंगे लेकिन इल्म वाले नहीं हैं आप। इस हकीकत को मानोगे अपने दीन और ईमान को बचा ले जाओगे, लेकिन तुम्हें अपने इल्म और अपनी जहालत से ज्यादा अपनी समझबूझ पे एतमाद है। यकीन करना इबलीस को भी अपनी समझ पे ज्यादा एतमाद था, तभी उसने हजरत आदम के सामने सजदा करने से इनकार किया था। अल्लाह के बंदो, किताब और सुन्नत को लाजिम पकड़ो, अहले इल्म के साथ रहो। और बात आई है तो ज़िन्नन एक बात ये भी कह दो, मेरे भाइयों, उम्मत के उलमा बड़े उलमा कम होते हैं लेकिन हर जगह अल्लाह ताला का इल्म फैलाने वाले अल्लाह के बंदे मौजूद रहते हैं। कुछ नादान भाई ऐसे भी हैं जो ये काम ये पैगाम देते हैं, हिंदुस्तान के अंदर कोई आलिम नहीं है, कोई ऐसा आलिम नहीं जिसकी तरफ रुजू करे। अल्लाह के बंदो, कम से कम जिन उलमा का नाम लेकर यह दावत दे रहे हो उन्हीं उलमा से मालूम कर लो कि क्या ऐसा भी हो सकता है कि लाखों के नहीं करोड़ों की, तकरीबन 20 करोड़ की मुस्लिम आबादी इस मुल्क के अंदर, और अगर कहें 130-135 करोड़ की पूरी आबादी, उस पूरी आबादी को अल्लाह ने बगैर उलमा के ऐसी गुमराही के लिए छोड़ दिया। इतनी सी समझ आपके अंदर नहीं, आप इतना मामला अहले इल्म के सामने नहीं रख सकते। मैं आज ये बात कहना चाहूंगा, मैं इस मैदान का तालिब इल्म हूं तो मुझे मालूम है जिन उलमा के नाम लेकर आप ये दावत आम कर रहे हैं ना, आप यकीन करो वो उलमा इस दावे से बरी है। वो उलमा कभी ये नहीं कहते जो तुम कहते हो उलमा का नाम लेकर। हाँ, उलमा ने फितनों के जमाने में मोतबर उलमा बड़े उलमा जो उलमा वाकई मानों में दीन की गहराई के साथ जिंदगी का तवील तजर्बा रखते हैं उनमें और छोटे मोटे उलमा में फर्क करने की तालीम जरूर दी है। भाइयों, इसीलिए याद रखो, जरूरी नहीं कि आपकी बस्ती के आलिम बहुत बड़े आलिम है, लेकिन यह जरूरी है कि जो आपकी बस्ती का इमाम है खतीब है उससे उसकी इस्तेआत के मुताबिक खिदमत भी लें और उसके साथ अपना ताल्लुक भी बनाए रखें। हर
किसी का इनकार कर दिया। सिर्फ बड़े उलमा की बात की तो कोई बड़ा पहले मरहले में बड़ा बन के पैदा नहीं होता, वो छोटे से शुरुआत करता है, थोड़ा थोड़ी खिदमत करके फिर वो बड़ा होता है, वो इल्म अमल में तरक्की करता है, तब जाके बड़ा होता है। इस फितने को भी समझने की कोशिश करें अल्लाह के बंदो। भाइयों, आखिरी बात मैं उलमा इकराम से कहकर अपनी बात खत्म करना चाहूंगा। आप उलमा इकराम की ये जिम्मेदारी बनती है कि आप तौहीद और सुन्नत के सबक को लोगों को बार बार पढ़ाएं। मेरे भाइयों, वक्त होता तो बड़ी तफसील से आपको ये बताता कि तौहीद और इत्तिबाए सुन्नत से बड़ा फितनों से तहफ्फुज का कोई रास्ता नहीं अल्लाह के बंदो। जो बंदा अल्लाह ताला का वाकई मानों में मुवहिद बंदा होगा, जिसकी जिंदगी में अल्लाह की मोहब्बत होगी, अल्लाह का डर, अल्लाह ही से उम्मीद होगी ना, वो अल्लाह के फजल करम के बाद इसी तौहीद की बरकत से फितनों से बचा लिया जाएगा। जो बंदा वाकई मानों में मुत्तबे सुन्नत होगा ना, इत्तिबाए सुन्नत वो बरकत होगी कि आदमी को फितनों से बचा लेगी। इमाम मालिक कहा करते थे, अस्सुन्नत सफीना तो नूह, सुन्नत जो है वो नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जैसी है कि मन लो कि वहां न जा, जो सुन्नत पे सवार होता है उस कश्ती पे सवार होता है वो नजात पा लेता है, वो मन तरा कहा जो सुन्नत को छोड़ देता है वो हलाक हो जाता है, डूब मरता है। मेरे भाइयों, याद रखो इस बात को, याद रखो इस बात को कि हम और आप तौहीद का सबक, इत्तिबाए सुन्नत का सबक और उलमा के एहतराम का सबक, उलमा से ताल्लुक का सबक जब तक लोगों को गहराई से पढ़ाएंगे ना, आप यकीन रखें यहीं से लोगों के अंदर फितनों का मुकाबला करने का जज्बा पैदा होगा। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा आप उलमाए किराम से, मेरे भाइयों, फितनों के जमाने में फितना पैदा करने वाले बहुत हैं, बढ़ते जा रहे हैं। आपकी बस्ती में हो सकता है दो चार दस बीस उलमा होंगे, लेकिन आपकी बस्ती के लोगों तक इन जदीद वसाइल के जरिए बीसियों फितनों के फितने पहुंच रहे हैं। ऐसी सूरत में आपको आपसों में इत्तेहाद और इत्तेफाक की फिक्र करनी चाहिए। मुझे अंदाजा है आपके इलाकों के अंदर ही नहीं, सौ के बड़े इलाके के अंदर इदारों की असबियत के हवाले से या इलाकाई असबियत के हवाले से उलमा के अंदर कहीं ना कहीं कुछ दिलों के अंदर दूरियां ना चाहती है। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू मूसा अशअरी और हजरत मुआज़ इब्ने जबल को जब यमन की तरफ भेजा था ना, तो अल्लाह के नबी ने एक पैगाम ये भी दिया था, कहा था वतताअ वला तख्तलीफा, तुम दोनों वहां जा रहे हो उम्मत के लिए तुम ही मर जाओ हो, वहां की आवाम के लिए तुम ही मर जाओ हो, तुम ही जो है बुनियाद माने जाते हो, तुम ही इख्तलाफ कर बैठे तो उम्मत को कौन संभालेगा। वो तथा रहा आपस में एक दूसरे से मुआफकत नजदीकी बढ़ाने की कोशिश करो, वला तख्तलीफा आपस में एक दूसरे से ना झगड़ो इख्तलाफ ना करो। आज आप उलमाए किराम का आपस में एक दूसरे से मिलना, एक दूसरे से करीब होना, एक दूसरे से ताउन करना जरूरी है। और इस राह में जो भी चीज रुकावट बन रही है अल्लाह की खातिर उन चीजों को दफन करो, अल्लाह के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करो। आपके दरमियान अगर शैतान आया है, शैतान सबसे ज्यादा आप पर ही हमलावर हो सकता है, उसे पता है आप अगर लफ्जिश का शिकार हुए आपके पीछे एक आलम लफ्जिश का शिकार होता है। जल्लतुल आलम एक आलम की लड़खड़ाहट, एक आलम की लड़खड़ाहट बन जाती है। आप उलमाए किराम से गुजारिश है कि यह हजरत अबू मूसा और मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को की गई नसीहत दरअसल आपके और मेरे लिए नसीहत है। हम आपस में एक दूसरे का ताउन करें, एक दूसरे से मोहब्बत करें और एक दूसरे के साथ ताउन करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करें। और खास तौर पर जब कभी कोई फितना उठता है उम्मत के मोतबर उलमा के जरिए उस फितने की हकीकत जब सामने आए आप उम्मत के नौजवानों को समझाने की कोशिश करें। और ये बात याद रखें, न आप और मैं हिदायत दे सकते हैं, न आप और मैं किसी को गुमराह कर सकते हैं। हमारा काम है अल्लाह का पैगाम दुनिया वालों तक पहुंचाना, लेकिन इस पैगाम को लेके वो सुधरते हैं, बिगड़ते हैं, संवरते हैं या फिर ये के बर्बाद होते हैं, ये अल्लाह ताला की तकदीर और उनके अपने तर्ज अमल पे मौकूफ है। इसलिए मेहनत करते जाओ, नतीज की परवाह मत करो, मेहनत करते जाओ, नतीज की परवाह मत करो। अल्लाह चाहेगा आपकी बातों के जरिए जिनको हिदायत देना है दे देगा, और अल्लाह नहीं चाहेगा आप हिदायत की जिम्मेदारी को मुकम्मल कर लेंगे लेकिन लोग हिदायत के लायक नहीं रहेंगे, अल्लाह उनको हिदायत नहीं देगा। अंबिया में ऐसे भी आए जिनके पीछे जुम्मे गफीर था, तो कुछ अंबिया ऐसे भी हुए जो अपनी दावत पूरी करके गए लेकिन कोई एक भी आदमी उन पर ईमान वाला लाने वाला ना हुआ। इसलिए अंजाम हिदायत की परवाह किए बगैर अपनी जिम्मेदारी को निभाते चले जाओ। भाइयों, मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझको और आपको
یہ جو فتنوں کا زمانہ ہے, ان فتنے کے زمانے میں شہوات کے فتنے اور شبہات کے فتنے اور ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ہم سب کو بچا لے, اللہ تعالیٰ ہمارے گھر بار کو بچا لے, اللہ تعالیٰ مسلم قوم کو بچا لے, اللہ تعالیٰ اس دنیا کے ہر انسان کو ہدایت نصیب کرے, ہم کوشش اس کی کریں, اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں کڑوا کی جو جمعیت ہے اور جمعیت کے جتنے ذمہ دار ہیں اور ساتھ میں اس مسجد کے جو ذمہ دار حضرات ہیں, تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نے اپنے اس علاقے میں مجھے مدعو کر کے یہ موقع دیا کہ کچھ ضروری باتیں جن کا ہماری اور آپ کی ایمانی زندگی سے تعلق ہے یہاں لوگوں کے سامنے رکھ سکوں. میں آپ کا شکر گزار بھی ہوں اور آپ کے حق میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ان محنتوں کو شرف قبولیت سے نوازے اور اسے آپ کے میزان حسنات میں شامل فرمائے. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.